मध्य प्रदेश में जहरीला कफ सिरप पीने से मरने वाले बच्चों की संख्या बढ़कर 22 तक पहुंच गई है। नागपुर मेडिकल कॉलेज में भर्ती छिंदवाड़ा के एक और बच्चे की आज मौत हो गई। अब यह मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। सुप्रीम कोर्ट में आज एक पीआईएल दाखिल की गई। कोर्ट से एक्सपर्ट्स की एक कमेटी बनाकर इसकी जांच कराने की मांग की गई है। सुप्रीम कोर्ट कल इस पर सुनवाई करेगा। लेकिन इस बीच मध्य प्रदेश पुलिस ने जहरीला कोल्ड्रिफ्ट सिरप बनाने वाली कंपनी श्रीसंत फार्मा के मालिक रंगनाथन को चेन्नई से गिरफ्तार कर लिया। कफ सिरप पीने से बच्चों की मौत के बाद रंगनाथन फरार हो गया था, लेकिन आज वो पुलिस की गिरफ्त में आ गया। अब उसे ट्रांजिट रिमांड पर छिंदवाड़ा लाया जाएगा। आज मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने कहा, बच्चों की मौत का मामला गंभीर है, किसी भी आरोपी को उनकी सरकार छोड़ेगी नहीं। मोहन यादव ने आरोप लगाया कि तमिलनाडु की सरकार इस मामले में सहयोग नहीं कर रही। श्रीसंत फार्मा पर कार्रवाई करने में वहां की सरकार ने देरी की, इसलिए जहरीला कफ सिरप बनाने वाली कंपनी के मालिक को पकड़ने में भी देर हुई। ये बात सही है कि जहां दवाई बनी है, हमारी पुलिस ने आज वहां जाके दबोचा भी है, लेकिन तमिलनाडु सरकार के द्वारा जिस प्रकार से पूरी सहयोग करना चाहिए उसमें वो सहयोग नहीं कर रहे हैं। वहाँ के ड्रग कंट्रोलर जो एक्सेस वहाँ उनका अमानक प्रकार की दवाई प्राप्त हुई, उस दवाई पे उसकी प्रॉपर तरीके से जांच होकर उसकी रिपोर्ट आ जाए। और ये बात सही है कि दवाई की कंपनियां जहाँ होती है, एंड टू एंड दवाई के संबंध में जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो तो दवाई कंपनियों की ही होती है। जहाँ कंपनियां ऐसी जो भी प्रोडक्ट बनाती है, वहाँ की सरकारें ठोस कदम उठाए और प्रॉपर कार्रवाई करें। तो मूल रूप से ट्रीटमेंट के दरमियान दी गई दवाई की ही गलती है, जो मैन्युफैक्चरिंग मिस्टेक है। और जैसे मैन्युफैक्चरिंग रिपोर्ट वहाँ से आई तमिलनाडु से, आते ही हमने उसको बैन भी किया, वहाँ से भी बैन हुआ है। कांग्रेस के मित्रों से कहना चाहता हूँ, वो जो इस पर बात कर रहे हैं वो जाए ना तमिलनाडु और धरना दे। ये सही है कि सबसे पहली जिम्मेदारी तमिलनाडु की कफ सिरप बनाने वाली कंपनी की है, जिसके जहर से 22 बच्चों की मौत हुई। तमिलनाडु की सरकार को इस बात का जवाब देना पड़ेगा कि उसने ऐसी अनहाइजेनिक कंडीशन में काम करने वाली फैक्ट्री को क्यों चलने दिया, कभी किसी ने उसकी जांच क्यों नहीं की, और अभी तक उस फार्मा कंपनी का लाइसेंस कैंसिल क्यों नहीं किया गया। पर मध्य प्रदेश की सरकार भी अकाउंटेबल है। उसे इस बात का जवाब देना होगा कि उसके ड्रग इंस्पेक्टर्स ने लापरवाही क्यों की। दवाइयों का लैब टेस्ट हर महीने होना चाहिए, वो क्यों नहीं हुआ। ड्रग इंस्पेक्टर्स की अकाउंटेबिलिटी तय करने के लिए सरकार ने क्या एक्शन लिया। अब सरकार को यह सुनिश्चित करना होगा कि दवाओं की जांच के नियम इतने सख्त बनाए जाएं कि फिर कभी मिलावट की वजह से किसी को अपनी जान न गंवानी पड़े।